बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। महकमा मौसमियात ने आज मंगल 2 जुलाई और आने वाले 4 रोज़ के दौरान शदीद गर्मी, हब्स और बारिशों के नए सिलसिले की बड़ी खबर सुना दी। इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहर का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, महकमा मौसमियात ने आज मंगल 2 जुलाई और आने वाले 4 रोज़ के दौरान शदीद गर्मी, हब्स और बारिशों के नए सिलसिले की बड़ी खबर सुना दी। इस रिपोर्ट पर एक नज़र डालते हैं। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल के मुताबिक आज मंगल 2 जुलाई के दौरान मुल्क भर के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद तरीन गर्म, हब्स और महदूद इलाकों में बारिश का इम्कान है। आज कमज़ोर मानसून हवाओं की वजह से शुमाली मशरक़ी बलूचिस्तान, बारखान, हरनाई, लोरालाई, खुजदार, लसबेला, कोए सुलेमान, राजनपुर, इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद, मुल्तान, भावलपुर, सरगोदा, गुजरांवाला, तोम मकीन, मीरानी शाह, लकी मरवत, पारा चिन्नार, सोवात, चित्राल, कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान, जनूबी मशरक़ी सिंध में कहीं कहीं तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। आज से आने वाले 4 रोज़ यानी 6 जुलाई तक इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद, मुल्तान, डीजी खान, भावलपुर समेत बालाई वस्ती, जनूबी मशरक़ी पंजाब और पेशावर, डीआई खान, बन्नू, सोवात, चित्राल, एबटाबाद, राजनपुर समेत खैबर पख्तूनख्वा के अक्सर अजला, कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान में तेज़ तूफ़ानी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ वक्फे से बारिशों के इम्कान आते हैं। बारिशों की मिक़दार 100 मिलीमीटर के करीब हो सकती है। कराची समेत सिंध, जनूबी पंजाब, बलूचिस्तान भर में 6 से 12 जुलाई तक बारिशों की तवक्को है। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।